सेकंड। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? क्या भैया कटेंगे जाएगा नहीं? देखा राशन की दुकान दिख रही है, एसटी की चार मिलेंगे। ओ बच्चा वो तो मैं कल तो आया साइंस में तो जा रहा मैं कहाँ होगा इतने आओ। चल भैया कटिंग कराने आजा भैया, बैठ सीट खाली है, जल्दी बैठ। तो कौन था यू? ये क्या है? क्या था? चोर बहन का लोड़ा है। खराब हो जाएगा, मैं माँ बम्मा बहन पे आ जाऊंगा मैं इनकी। ले बेटा सारी बात।